हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैंने बनाई है बाजरे की आटे की राबड़ी और ये बहुत ही अच्छी टेस्टी बनती है। और इसे बनाने के लिए मैंने ली है दही। दही को अच्छे से हम फेंट लेंगे, लस्सी बना लेंगे। यह बहुत फ़ायदेमंद होती है, इसे सर्दी जुकाम में खाया जाता है। हमारे यहाँ पर बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। और मैंने लिया है 1 कटोरी बाजरे का आटा और अच्छे से हम दही लस्सी में मिला लेंगे। यह रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी बनती है। और इसे सर्दी खांसी के लिए ही बनाया जाता है। बच्चों को भी आप खिलाइए, बहुत शौक से खाएंगे बच्चे। ये देखिए, अच्छे से मैंने बाजरे का आटा घोल लिया है। ये देखिए, मैंने एक पतीला लिया है और हमने घोल डाल दिया है और अच्छे से मिलाते रहेंगे। हिलाते रहना है ताकि ये फटे ना। जैसे हम लोग कढ़ी को करते हैं उसी तरह से इसे बनाया जाता है। जब तक उबाल ना आ जाए तब तक हिलाते रहना है। और मैंने डाला है नमक। ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है हमें। गाढ़ा हो जाए तो आप इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हो। ये देखिए, हमारी रबड़ी अभी उबल गई है। और अब मैंने डाला है काली मिर्च पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। इसे बनाने में 10 से 15 मिनट लगता है। इसे कम आंच में पकाया जाता है। और ये देखिए, हमारी रबड़ी बनकर तैयार हो गई है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना एक बार। धन्यवाद।